हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं CBGK18 कीबोर्ड की, जो बेसिकली गेमिंग कीबोर्ड है और ये बहुत ही शानदार प्राइस में आपको मिल जाएगा। तो मैं डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक डाल दूंगा जहां से आप आसानी से इसे परचेज कर सकते हो। तो हम पहले फंक्शन की बात कर लेते हैं। और ये बहुत ही न्यू ब्रांड है। न्यू ब्रांड मतलब कि बहुत ज़्यादा यूज होता है और ये गेमिंग के मामले में बहुत ही तगड़ा कीबोर्ड है। तो मैं इसे पहले इजीली ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने से पहले यहाँ पे एक कवर चढ़ाया हुआ है, तो मैं इसे हटा देता हूँ कवर को भी। तो कीबोर्ड का वेट ज़्यादा भारी भी नहीं था, बहुत ही हल्का और बहुत प्रीमियम है। तो मैं इस कवर को पहले हटा देता हूँ, जिससे लुक बहुत ही ज़बरदस्त आने वाला है। तो मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर लिया है। कीबोर्ड में आपको और भी वेरिएंट मिल जाएंगे, तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ पास से। बहुत ही शानदार लुक है और ये गेमिंग के मामले में बहुत ज़बरदस्त है। इसकी जो की है वो मैकेनिकल की है, जिसको आप 1000 बार भी प्रेस करोगे तो भी थोड़ी भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और 5-6 सालों के बाद आप यूज़ करोगे तो भी इसमें थोड़ा भी जैम नहीं लगेगा और जैसे यूज़ कर रहे हो वैसे ही रहेगा। और यहाँ पे USB केबल भी बहुत ज़्यादा अच्छी दी गई है और लंबी भी है। तो मैं इसे भी पहले ओपन कर लेता हूँ। ये भी कोई छोटी नहीं है, बड़ी है, मतलब मीडियम है, अच्छा है। और यहाँ पे जो की है वो मैकेनिकल की है। आप कितनी भी बार इसे प्रेस करो, ये मैं आपको दिखा देता हूँ पास से। ये आप की निकाल भी सकते हो और चेंज भी कर सकते हो। तो मैं आपको निकाल के भी बता देता हूँ एक बार। तो ये देखिए, आप इसे आसानी से निकाल सकते हो और ये मतलब बहुत ही शानदार है। आप इसमें वाइट की आती है जो अमेज़न पे मिल जाती है, आप उसमें इसे भी मॉडिफाई कर सकते हो कीबोर्ड को। तो ये देखिए, शानदार टच क्लिक हो रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा प्रीमियम लुक है इसका। तो मैं इसे वापस अटैच कर देता हूँ। तो यहाँ पे जो बेसिकली जो कीबोर्ड की साइज़ है वो बहुत ही कॉम्पैक्ट तो नहीं है और ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, मीडियम है। और यहाँ पे पीछे आपको एक स्टैंड और दे दिया जाएगा, जिससे कीबोर्ड आप ऊपर रख सकते हो और गेमिंग परफॉर्मेंस जो और अच्छा हो जाएगा, आप यूज़ कर सकते हो परफेक्टली कीबोर्ड को।